दोस्तों ये है मुंबई बांद्रा का कुछ सीन। यहाँ पे देख लो जो झोपड़पट्टियाँ थी दोस्तों, यहाँ पे अभी भाई बारिश हो रहा है सुबह से दोस्तों। और यहाँ पे देख लो भाई किस तरीके से जो लोग थे यहाँ पे, और भाई कैसे यहाँ पे झोपड़पट्टियों के ऊपर तिरपाल तान के भाई अपना गुजारा कर रहे हैं दोस्तों। देख लो भाई रेलवे लाइन के साइड में कुछ इस तरीके से लोगों की लाइफ है अभी यहाँ मुंबई के बांद्रा में दोस्तों। कुछ इस तरीके से सीन है यहाँ। और जो यूपी बिहार के लोग हैं दोस्तों, कुछ इस तरीके से उनकी जिंदगी मुंबई के बांद्रा में कट रही है। आप देख लो भाई तिरपाल तान के यहाँ पे दोस्तों जो गुजारा कर रहे हैं, जो झोपड़पट्टियाँ भाई तोड़ने के लिए थोड़ी सी रह गई थी दोस्तों। कुछ इस तरीके से यहाँ पे माहौल है, आपको मैं दिखा रहा हूँ लाइव दोस्तों। यहाँ पे अभी बारिश हुआ है दोस्तों, जस्ट बारिश हो रहा है।